एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर अथवा पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना को आसी। तो आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर जहाँ सूचना मिली आसूची एक बड़ वर्षा आसंता 24 घंटा 8टी जिला को येलो वार्निंग सहित केतेक जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि आंचलिक जलवायु केन्द्र। तेबे केउं सब जिले में अधिक मात्रा वर्षा रही एवं केउं जिले में बिजुली घड़घड़ी सहित अधिक मात्रा वज्रपात रही ताने वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर। ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखुँ जहाँफल न्यूज लेटेस्ट वीडियो अथवा पाणीपाग जनित विशेष सूचना आम चैनल आप पाइपर। ताले लेट नक चलतु खबर पर नजर पकाइबा। तो वर्तमान जहाँ सूचना मिली आसूची एक बड़ वर्षा 2 सप्ताह बंगोपसागर सृष्टि घूर्णिबलय प्रभाव में लगी रहा वर्षार परिमाण अधिकरू अधिक उपकूल ओडिशा समेत दक्षिण ओडिशा रे प्रबल वर्षा को नहीं पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे वर्तमान सुधा राज्य में मौसमी निम्नचाप रेखा सक्रिय रही बेले विभिन्न स्थान में वर्षा जारी रही। आसंता काली बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सृष्टि होबार संभावना रही। प्रभाव में वर्षार परिमाण बढ़िबो। प्रबल वर्षा नहीं 8टी जिला येलो वार्निंग अलर्ट जारी करिछि पाणीपाग विशेषज्ञ डॉक्टर सुरेंद्रनाथ पशुपाल। तेबे प्रबल वर्षा को नहीं 8टी जिला को येलो वार्निंग अलर्ट जारी कर पाणीपाग केन्द्र पक्षरु विशेषकर मालकानगिरी, कोरापुट, नवरंगपुर, रायगड़ा, गजपति, गंजाम, मयूरभंज एवं केन्दुझर में 70 ରୁ 110 मिलीमीटर पर्यंत वर्षा एवं अत्यधिक वर्षा रही जमापड़ी। 15 तारिख में प्रबल अतिप्रबल वर्षा नहीं 12टी जिला को येलो वार्निंग जारी कर केन्दुझर, मयूरभंज, सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, बरगड़, संबलपुर, देवगढ़, गंजाम, गजपति, रायगड़ा, कंधमाल एवं कलाहांडीज को येलो वार्निंग जारी कर 15 तारिख पर। तेबे 16 तारिख पर्यंत एभली वर्षा जारी रहिबो। 15 ରୁ 22 तारिख मध्य बंगोपसागर आउ एक घूर्णिबलय सृष्टि होगा नहीं संभावना रही, जहाँ प्रभाव में उत्तर अभ्यंतरीण ओडिशा समेत दक्षिण ओडिशार अनेक जिले में वर्षा हेबो। ट्विन सिटी कटक एवं भुवनेश्वर आसंता 5 दिन पर्यंत आकाश मेघाच्छन्न रहिबा सहित अधिकरू अधिक मात्रा एवं हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा हेबो एवं बेले बेले घड़घड़ी बिजुली सह प्रबल अतिप्रबल वर्षा नहीं आकलन कर जून 1 तारिख आज पर्यंत राज्य में स्वाभाविक वर्षा ठारू 28% नियटिया वर्षा रेकर्ड होइछे। तेबे संभाव्य सीरीज घूर्णिबलय प्रभाव में नियटिया भरण हो पारिबो बोली संभावना जारी कर जाइछे। तेबे आसंता 15 एवं 22 तारिख मध्य प्रबल अतिप्रबल वर्षा रही ओडिशा रे। एथिपई आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर लोकमानकु अलर्ट कर जाइछे। तेबे यह आज मुख्य खबर। आपने क्यों जिलूर आम वीडियो को देखुंटे, आपण अंचल में वर्षार परिमाण क्यों भली रही एवं केते प्रतिशत वर्षा होचे वीडियो कमेंट बॉक्स में निश्चय कमेंट करी जणांतु। तो यह आज मुख्य खबर। जदि वीडियोटी आपको भल लगी थाए वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी मान सहित वीडियोटी को अधिक मात्रा शेयर करूँ। जदि आम चैनल आप नुआ प्रथम थर आम चैनल आप वीडियो देखुंटे ताले चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखुँ जहाँफल न्यूज लेटेस्ट वीडियो अथवा पाणीपाग जनित विशेष सूचना आम चैनल आप पाइपर। ब्यूरो रिपोर्ट, मिलन, ओडिशा।